हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल बीच में फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आपको सीलिंग पंखे का बेयरिंग कैसे निकलता है इसके बारे में बताऊंगा और समझाऊंगा। इस सीलिंग पंखे का बेयरिंग ग्रीसिंग और सर्विसिंग करने के लिए कैसे निकालेंगे। तो दोस्तों मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा, जब भी आपको समझ में आएगा। और अगर मेरे चैनल में आप नए हो दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए प्लीज़, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो रोज़ लेकर आता रहता हूँ। ये मेरे पास छत वाले पंखे का दो पार्ट है। ये इन साइड वाला है, ये ऊपर साइड वाला बेयरिंग है। ये जाम हो गई थी बिल्कुल। देखिए दोस्तों अभी भी इसमें ग्रीस बिल्कुल ही नहीं है, पूरा जाम हो गई है, चल नहीं रही है। तो इसको खोलना पड़ा है ग्रीसिंग के लिए। तो दोस्तों ग्रीसिंग करना तो बिल्कुल आसान होता है, लेकिन बेयरिंग को निकाल कर धोना थोड़ा मुश्किल होता है। तो बेयरिंग कैसे निकलता है दोस्तों, इसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले ऊपर वाले का बेयरिंग निकालते हैं हम। तो ऊपर वाला पार्ट है, नीचे वाला पार्ट ये है दोस्तों। ऊपर वाला पार्ट का बेयरिंग निकालना तो बिल्कुल आसान होता है, क्योंकि इसमें दोनों तरह होल दिए रहते हैं। तो देखिए दोस्तों इसको मैं कैसे निकाल रहा हूँ। ऊपर वाले पंखे को तो ऐसे लोहे का रॉड है, रॉड से ऊपर ऐसे ठोक देंगे तो बिल्कुल आसानी तरीके से बेयरिंग हाथ में आती है दोस्तों। ये वाली बेयरिंग तो बिल्कुल हाथ में आ गई, इसको अलग में रख दे रहा हूँ। लेकिन दोस्तों ये बेयरिंग निकालना बहुत ही मुश्किल होता है। ये बेयरिंग किसी भी चीज़ से ठोकने वोकने से नहीं निकलेगा, क्योंकि इसमें पीछे होल बना नहीं रहता है। इसलिए इस बेयरिंग को निकालने के लिए एक पुलर की आवश्यकता पड़ती है दोस्तों। तो ये मेरे पास देखिए, ये मेरे पास ये पुलर है। ये ऐसी रहती है, पिन है इसका जो इसके अंदर लगी रहती है, ऐसे इस प्रकार से लगी रहती है। इस पिन का बहुत महत्वपूर्ण काम होता है दोस्तों। तो ये पुलर इनसाइड पुलर है, इनसाइड बेयरिंग पुलर। और 6201 नंबर का बेयरिंग निकालने के लिए ही ये बना है। जैसे ये बेयरिंग 6201 नंबर है और इसके ऊपर वाले जो बेयरिंग लगती है वो 6202 लगती है दोस्तों। तो ये पुलर मार्केट में आसानी से मिल जाती है दोस्तों। लमसम 150 रुपये के आसपास या 160 रुपये के आसपास या 200 के करीब में मिल जाती है। और ये नहीं रहेगा, ये पुलर नहीं रहेगी तो ये बेयरिंग बिल्कुल नहीं निकलेगी दोस्तों। तो आइए बताते हैं कि इस पुलर द्वारा इस बेयरिंग को कैसे आप निकालेंगे। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले ये जो भाग होती है पुलर का, ये बेयरिंग में ये ऐसे घुस जाती है और ये जब अंदर जाकर फैलेगी तभी यही भाग बेयरिंग को लेकर ऊपर आती है। देखिए घुसने के लिए तो घुस जाती है और अंदर जाकर फैल जाती है। तो किससे फैलती है दोस्तों, ये जो पिन होता है, ये पिन ऊपर से अगर डाल दिया जाता है ऐसे, देखिए ऐसे, तो ये पिन जाकर इस भाग को, ये देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा, इस भाग को फैला देता है। जब फैला देगा तो ये पुलर, देखिए पुलर इसमें आ गई, ये पुलर इसमें आ गई। तो इसलिए इसको पिन को डालकर इसको इस भाग को फैलाकर और इसको जब टाइट करते हैं तो बेयरिंग निकल जाती है। तो देखिए दोस्तों, इसको मैं लगा रहा हूँ। इस पुलर को बेयरिंग के अंदर डालने से पहले ये कटोरी टाइप का जो दिख रही है, इसको यहाँ लगाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि यही है, यहाँ पे दबाव करता है तो बेयरिंग आती है ऊपर तरफ। इस कटोरी को इसमें लगाकर इस पुलर में, ये पुलर है, इस कटोरी को इसमें लगाकर इसमें ऐसे डाल दिया जाता है। और फिर दोस्तों ये जो पिन है, स्टील पिन, इसको ऊपर से ऐसे बीच में सेंटर में ऐसे लगाएंगे, इसको एकदम नीचे तक दबाएंगे, इसको लास्ट तक। नीचे दब गया तो ये पुलर बेयरिंग में पकड़ ली, फैल गया तो इसका मतलब पकड़ लिया। अब इसको अब धीरे धीरे हम टाइट करेंगे। देखिए ये इसमें बना हुआ है टाइट करने वाला, ये इसको नचाएंगे, इसको ऐसे नचाएंगे। दोस्तों ऐसे इसको नचाते जाएंगे तो मेरा पुलर बेयरिंग को लेकर ऊपर आ रही होगी। देखिए दोस्तों, देखिए ये बेयरिंग को, इसमें से बेयरिंग निकाल कर कितना आसानी के साथ ये बेयरिंग को लेकर ऊपर आ गई। तो दोस्तों उसके बाद से इस पिन को हम निकाल लेंगे, ऐसे इस पिन को निकालेंगे तो फिर ये बेयरिंग आसानी से इस पुलर से निकल जाएगी। देखिए दोस्तों, तो ये पुलर का मेन भूमिका है इस बेयरिंग को निकालने के। ऐसे आप इस पुलर के सहायता से इस बेयरिंग को अब निकाल कर इसको धुलाई करके बढ़िया से मिट्टी के तेल से धोकर इसमें ग्रीस डालकर फिर इसको ऊपर से ऐसे ठोक सकते हैं दोस्तों। मैंने पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि ग्रीसिंग कैसे करते हैं। तो आपको अगर देखना है तो ऊपर आई बटन दबाकर आप देख सकते हैं। आज मैं आपको बताना चाहा कि ये नीचे वाले प्लेट से बेयरिंग आप कैसे निकालेंगे दोस्तों। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आप जान गए होंगे कि नीचे वाले बेयरिंग को कैसे निकाला जाता है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों में भी थोड़ा शेयर कीजिए दोस्तों। और हाँ, एक बार और आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर मेरे चैनल में नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लिए दोस्तों, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो रोज़ लेकर आता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।